अस्सलाम वालेकुम दोस्तों। तो आप देख सकते हैं हमारे पास गाड़ी है ये सुजुकी। इसमें क्या मसला है कि एक तो गाड़ी स्लो नहीं खड़ी हो रही और दूसरे नंबर पर इसकी फ्यूल एवरेज नहीं है। आप थ्रॉटल की कंडीशन देख सकते हैं। आज हम आपको थ्रॉटल के बारे में बताएंगे। तो गाड़ी की आरपीएम भी एक जगह पे नहीं ठहरा और गाड़ी बहुत ज़्यादा स्पीड में है, तकरीबन 1700-1800 आरपीएम है इसका। तो इसमें बहुत ज़्यादा मट्टी गई हुई है और तकरीबन कोई काफ़ी अर्से से इसकी ट्यूनिंग ही गाड़ी की नहीं हुई और थ्रॉटल वॉश ही नहीं हुई, जिसकी वजह से एक तो गाड़ी की फ्यूल एवरेज नहीं है और दूसरे नंबर पर इसकी जो थ्रॉटल की वो हालत है वो आप सबके सामने है कि ये कितनी गंदी हो चुकी है। तो आप देख सकते हैं, हम आप इसे खोलेंगे, खोलने के बाद आपको दिखाएंगे इसमें क्या इशू आ रहा है। तो दोस्तों, आपको भी चाहिए कि अपनी गाड़ी की ट्यूनिंग बर वक्त करवाएं, नहीं तो आपकी गाड़ी का भी यही हाल होगा। दूसरे नंबर पे ये था कि गाड़ी में इशू ये आ रहा था कि जो इसका एयर फ़िल्टर है वो बिल्कुल ही चोक हो चुका था और चोक होने की वजह से गाड़ी के अंदर जान ही नहीं थी और गाड़ी का ज़ोर ही नहीं लगा रही थी। गाड़ी बहुत ही सही तरीके से नहीं चल रही थी और जो गाड़ी की वो फ्यूल एवरेज है वो 5 से 6 किलोमीटर की वो दे रही थी और जो इसकी अपनी एवरेज है 15, 16, 17 किलोमीटर पर लीटर में है। तो अभी जो इसकी मौजूदा एवरेज है वो है तकरीबन 5 से 6 किलोमीटर और लॉन्ग पे कहते हैं कि भाई 7 से 8, 7.5-8 किलोमीटर लॉन्ग पे इसकी एवरेज है। अब हम इसकी जनरल ट्यूनिंग कर रहे हैं और आपको हम थ्रॉटल के बारे में बताते हैं कि ये इसका आरपीएम क्यों एक जगह नहीं ठहरा और गाड़ी क्यों अप डाउन कर रही है। इसमें बहुत सारी वजूहत होती हैं। इस थ्रॉटल के अंदर बहुत सारे सेंसर होते हैं, टीपी सेंसर, मैप सेंसर और इसका जो आरपीएम सेंसर होता है वो इसी के अंदर होता है। गाड़ी को स्लो जो खड़ा करता है जिसे हम थ्रॉटल बॉडी बोलते हैं, इसे हम चोक भी थ्रॉटल बॉडी, ये चोक होती है जो ऑटोमेटिक काम करती है और डायरेक्ट इसका कनेक्शन इसका कंप्यूटर के साथ होता है। तो ये इसकी आप हम चोक हमने खोली है, आप इसके अंदर कचरा तो देख सकते हैं ना। ओए होए होए होए, बहुत ही ज़्यादा कचरा है, जिसकी वजह से आप देख इसने क्या काम करना है, इसमें बिल्कुल ही काम नहीं करना, क्योंकि इसके अंदर इतना कचरा है कि बहुत ही गंदी हुई पड़ी है। मैं आपसे कह रहा हूँ कि मेरे हिसाब से इसके 6 महीने साल से इसकी ट्यूनिंग ही नहीं हुई। कचरा ऐसे है जैसे कोई कूड़ेदान में कचरा डाला गया हो। तो गाड़ी का भाई हमारे पास आए हैं तो उनसे कोई गपशप हुई है, तो मैंने उनसे पूछा है कि भाई आपने ये कब से ट्यूनिंग नहीं कराई। तो भाई ने कहा है कि मैंने अभी गाड़ी ली है और गाड़ी की फ्यूल एवरेज ही नहीं है और गाड़ी मज़ा भी नहीं कर रही और गाड़ी बहुत भारी भारी चल रही है। जब हमने इसे किया, इसके हमने जनरल ट्यूनिंग की, इसके टैपलेट भी किए हैं, इसके प्लग किए हैं, इसका सेंसर वगैरह हर चीज़ हमने वॉश की है। लास्ट में जब मैंने इसे देखा है तो इसके अंदर जो थ्रॉटल बॉडी है वो बहुत ही गंदी थी, तो जिसकी वजह से टोटल इसका जो एवरेज का मसला है इस थ्रॉटल की वजह से बहुत ज़्यादा आ रहा था, क्योंकि इसका टीपी भी अपनी जगह पे नहीं था, मैप भी अपनी जगह पे नहीं था। और अगर टीपी मैप अपनी जगह पे नहीं आएंगे तो गाड़ी कभी भी आपको एवरेज नहीं देगी। दूसरे नंबर पे जो इसकी सेंसर है, एग्जॉस्ट सेंसर है, वो भी बहुत, उसकी तार भी टूटी हुई थी। और तीसरे नंबर पे जो इसका मेन इशू आ रहा है वो इसी का है, थ्रॉटल बॉडी का। इसमें सेंसर है, एग्जॉस्ट है और इसमें सेंसर टीपी है, मैप है और थ्रॉटल सेंसर है। इसमें क्या है कि मट्टी जाने की वजह से जो इसकी चोक है वो बिल्कुल जाम हो चुकी है और गाड़ी जो है वो काम। अभी हमने क्या किया है कि भाई से हमने कहा है कि हम कोशिश करते हैं आपकी यही थ्रॉटल ठीक हो जाए। अगर ये थ्रॉटल ठीक ना हुई तो आपको थ्रॉटल मुकम्मल चेंज करनी पड़ेगी। हमने एक एक चीज़ को इसकी वॉश किया है अच्छी तरीके से। आप देख सकते हैं हम इसमें सफाई में कसर कुछ नहीं छोड़ते। हमने इसकी थ्रॉटल बिल्कुल क्लीन की है और क्लीन करने के बाद हम फिर इसे चेक करेंगे कि भी ये चलने के काबिल है या नहीं है। जो इसकी चोक है वो बिल्कुल जाम है, हम इसे नरम करने की कोशिश कर रहे हैं। अगर ये साफ़ तरीके से वॉश हो गई और इसकी बिल्कुल नरम हो गई तो फिर तो हम इसे लगा लेंगे, अलबत्ता हम इस तरह नहीं लगाएंगे। ये गाड़ी जिस मैकेनिक के पास भी गई है उसने बड़ी बेदर्दी से इसकी ट्यूनिंग की है। बेदर्दी से आप समझ सकते हैं कि इसके अंदर बहुत ही, इसके जो सुराखों में टीपी मैप सेंसर के सुराख, इसमें सिलिकॉन बहुत ही कचरा भरा हुआ है। और जो जब भी किसी ने थ्रॉटल पहले खोली थी तो उसे बहुत ज़्यादा सिलिकॉन उसके चैन को लगा के फिर इसे फिटिंग की गई थी। अगर भाई इस खाली चैन लगा दे तो फिर भी चल जाता था, लेकिन अब इस तरह नहीं चलेगा, क्योंकि इसके सुराखों के अंदर सिलिकॉन है और मट्टी भी बहुत ज़्यादा और सुराखों के अंदर सिलिकॉन भी बहुत ज़्यादा है, जिसकी वजह से ये सारे मामलात ख़राब हो रहे हैं। अभी हम देखेंगे कि भी इसके हम मुकम्मल इसे वॉश करने के बाद इसे चेक करेंगे कि भी
ये चलती है या नहीं चलती, इसका आरपीएम ठहरता है या नहीं ठहरता। अभी हमने इसकी चौक वाश की है, वो आपको दिखाते हैं चौक किस तरह हमने वाश की है। अब देखिए, आप देखें कि मैं इसका एक एक सुराख सिलिकॉन से भरा हुआ है वो वाश कर रहा हूँ। इस तरह नहीं होता। मेरे जो मैकेनिक भाई हैं जो आम जगह पे कभी भी ट्यूनिंग आप करवाएंगे तो आपको ठीक ट्यूनिंग नहीं मिलेगी। हम क्या करेंगे, हम इसे जब ये थ्रॉटल वाश हो जाएगी, अगर इसका आरपीएम एक जगह पे ठहर जाता है 800, 900, 1000 के ऊपर, तो हम इसे स्कैनर लगा के इसकी सारी एवरेज ओके करेंगे। इसका टीपी मैप भी बिल्कुल ही हम ओके करेंगे। अब देख सकते हैं ये हम इसे पेट्रोल से अच्छे तरीके वाश कर रहे हैं और इसे वाश करने के बाद बेहतरीन करके लगाएंगे। तो आपको भी चाहिए कि जब भी आपकी गाड़ी में कोई मसला हो कोई आरपीएम का, तो आप इसे बर वक्त चेक करवाएं। अगर आप चेक नहीं करवाएंगे तो आप में भी यही मसला आ सकता है, आपकी गाड़ी एकदम से एवरेज ख़त्म कर देगी और गाड़ी के अंदर मज़ा भी नहीं होगा, जान भी नहीं आएगी। तो भाई ने क्या किया है, तो तकरीबन काफ़ी अर्से से ट्यूनिंग ही नहीं कराई। एयर फ़िल्टर बिल्कुल चोक था, पैप फटा हुआ था एयर वाला, जिसकी वजह से गाड़ी ने मट्टी खा ली है। मट्टी खाने के बाद इसका इंजन भी बहुत ज़्यादा कमज़ोर हो गया है। अभी मैंने स्टार्ट करके चेक किया था, इंजन में ब्लो मार रहा है और पीछे से स्मोक भी दे रहा है। अब इसकी क्या वजह है? सिर्फ़ और सिर्फ यही वजह है कि इसकी एहतियात नहीं की गई। इसका जब एयर पैप फटा और एयर फ़िल्टर चोक हुआ तो किसी मेरे ड्राइवर भाई ने कभी इस चीज़ पे तवज्जो ही नहीं दी। जब गाड़ी ने मसला करना शुरू किया तो तब जाके भाई अभी वर्कशॉप आए हैं और कहते हैं कि भी इसके अंदर ये इशू आ रहे हैं। जब हमने इसे चेक किया तो इसके अंदर 2-3 कोड आ रहे थे। अभी इसके टीपी का भी कोड आ रहा था, मैप का भी कोड आ रहा था। हम अब तसल्ली से इसे हमने चेक किया है और जब टीपी और मैप का कोड आएगा तो आपकी गाड़ी ब्लैक स्मोक मारेगी और एवरेज बिल्कुल ही नहीं देगी। 5 से 6 किलोमीटर इसलिए दे रही है कि ये इसके मैप वगैरह एक तो गंदे हो चुके हैं, ऊपर से चोक हो चुके हैं। हम कोशिश करेंगे कि इन मैप टीपी सेंसर को वॉश करके लगाएं और इसके बाद अगर ये चल गए तो हम यही चलने देंगे, ना चले तो इसका टीपी मैप भी हमें चेंज करना पड़ेगा। क्योंकि दोस्तों आपसे ये वीडियो शेयर की गई है सिर्फ थ्रॉटल बॉडी के हिसाब से। आप ये देखिए, मैंने इसी गाड़ी की चोक हमने वॉश की है और इसे कुछ बेहतर करके जितनी बेहतर हमसे हो सकती है हमने बेहतर की है। अगर ये चोक चल गई तो ठीक है, नहीं तो हमें ये थ्रॉटल बॉडी मुकम्मल ही चेंज करनी पड़ेगी क्योंकि थ्रॉटल बॉडी बहुत कमज़ोर है। अभी हम इसके टीपी मैप सेंसर लगाएंगे। आप देख सकते हैं मैंने इसके नए रिंग रखे हुए हैं, जलेबी रिंग और दूसरा टीपी रिंग, सब मुकम्मल हम इंशाल्लाह ये थ्रॉटल लगा के आपसे भी शेयर भी करते हैं कि गाड़ी में क्या हालत है। दोस्तों आपको चाहिए कि आप अपनी गाड़ी में तकरीबन अगर आपकी गाड़ी ज़्यादा चलती है तो आपको चाहिए 6 से 7 हज़ार किलोमीटर के ऊपर गाड़ी की ट्यूनिंग करें। अलबत्ता इस तरह मसला ज़्यादा बढ़ जाएगा। मसला किस तरह बढ़ेगा कि आपके जहाँ फ्यूल एवरेज है 18 से 20 किलोमीटर, वो आ जाएगी 8 से 10 किलोमीटर, 12 किलोमीटर। तो आपको चाहिए कितना ज़्यादा नुकसान होगा। और आप कहीं पर भी ट्यूनिंग करवाने जाएंगे तो आपका ज़्यादा नुकसान नहीं होगा। 4 से 5 हज़ार में आपकी गाड़ी ट्यूनिंग मुकम्मल हो जाएगी। हाँ, अलबत्ता कोई प्लग या एयर फ़िल्टर वगैरह है तो वो अलग आपका ख़र्चा हो जाएगा। ज़्यादा से ज़्यादा 8-10 हज़ार में आपकी टोटल जेनवन जिसे ट्यूनिंग कहते हैं वो हो जाएगी। जनरल 8 से 10 हज़ार में आपके क्या है कि प्लग भी डाल जाएंगे, फ्यूल फ़िल्टर भी डल जाएगा और एयर फ़िल्टर भी डल जाएगा। इससे क्या होगा कि आपकी गाड़ी बेहतरीन हो जाएगी। तो दोस्तों आपको चाहिए कि अपनी गाड़ी की ट्यूनिंग बर वक्त कराएं। इससे फ़ायदा आपकी गाड़ी को भी होगा, आपको भी होगा। जो भी मेरे दोस्त इस चीज़ में यानी कि लापरवाही बरतते हैं तो ये गाड़ी जब उनकी या मट्टी खाने की वजह से इंजन खुल जाए तो फिर वो इंजन चाहे लाख बार भी बनवा लें वो जेनवन की तरह नहीं बनता। क्योंकि जो कंपनी देती है जेनवन इंजन उससे बढ़कर और कुछ भी नहीं है। जो हम मैकेनिक भाई बनाते हैं तो जिस तरह का सामान है जिसे हम पार्ट्स वाले जापानी करके बेचते हैं वो जापानी नहीं है। दरअसल ये तैयार होके आता है, चाइना वाला सामान है और इसे हम जापानी करके बेचते हैं। इसे हम जापानी से अच्छा भी डालें तो वो चीज़ जेनवन आपके इंजन में कभी साउंड नहीं आएगा। जो आपका जेनवन इंजन होता है उसका साउंड बहुत ज़बरदस्त होता है। बाद आप जब जनरल इंजन करवाएंगे तो जहाँ आपका इंजन स्टैंडर्ड पे चल रहा है तो ज़ाहिर बात है वो 50 पे चला जाएगा। इससे क्या होगा कि आपकी गाड़ी फ्यूल भी ज़्यादा खाएगी और वो मज़ा भी नहीं रहेगा। तो दोस्तों आपको चाहिए आप मेरी वीडियो को लाइक और सब्सक्राइब लाजमी करें ताकि आने वाली हर वीडियो आप देख सकें दोस्तों। तो शुक्रिया, अल्लाह हाफिज़।